अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल चाल है? ठीक है दोस्तों, ये जो Huawei Y7 2019 मॉडल है DU-BLX1 मॉडल, इसको आईएमई रिपेयर करने के बाद एक एरर आ जाता है जी। एरर क्या आता है जी? साउंड छोड़ जाता है कॉल का, ओपन आवाज़ भी नहीं आती और सिंगल आवाज़ भी नहीं आती केयर स्पीकर की। तो इसको फिक्स करने के लिए लोग क्या करते हैं जी, इसको मुकम्मल फैक्ट्री फाइल के साथ फ्लैश करते हैं, तो तब जाके ये कहीं मसला हल होता है। तो इसकी मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई है, इस मसले का हल निकाला है मिरेकल क्रैक के साथ। पहले ये लोग यूएमटी के साथ करते हैं इसको डाउनग्रेड, तो यूएमटी के साथ हो जाता है ओके, लेकिन यूएमटी हर बंदे के पास नहीं है। तो मिरेकल क्रैक तो फ्री में है, ये तो हर बंदे के पास है। आप वीडियो को एक बार पूरा देख लें, मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको अच्छे से समझा देता हूँ। तो ये हमने मिरेकल क्रैक को ओपन कर लिया। इसके बाद हमने जाना जी क्वालकॉम की टैब में और रीड एंड फॉर्मेट फ्लैश, इसमें चले जाना है। इसके बाद हमने क्या करना जी, ऑटो प्रोग्रामर को अनटिक कर देना है। और ये जो मैंने फ़ाइल दी हुई है, ये जो आपने डाउनलोड की है वीडियो के डिस्क्रिप्शन से, तो इसके फ़ोल्डर में हमने जाना है जी। ये साउंड फिक्स वाले फ़ोल्डर में हम चले गए। इधर हमने प्रोग EMC फायरहाउस, इसको हमने सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद हमने ये जो रीड पार्टीशन है इसको टिक रहने देना और नीचे जो, ठीक है, इसको हमने ओके कर दिया। इधर हमने पोर्ट जो है ये सिलेक्ट करनी है EDL मोड की। तो ये मैं अभी मोबाइल को EDL मोड में लेके जाऊंगा। ये मोबाइल आपको खोलना पड़ेगा टेस्ट पॉइंट के साथ, आपने इसको EDL मोड में लेके जाना है। ये क्वालकॉम का मॉडल है, तो इसको आपने लेके जाना है जी EDL मोड में। टेस्ट पॉइंट मैंने दे दिए हैं, इनको आपने शार्ट करके क्वालकॉम मोड में लेके जाना है। इधर से हमने पोर्ट को स्कैन कर लेना है। ये देखें जी, ये पोर्ट आ चुका है इधर। और जस्ट सिंपल ये रीड पार्टीशन को हमने टिक रहने देना है और स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है। ये ओके हो गया। इसके बाद हमने ये अनसेलेक्ट ऑल कर देना है, ठीक है। ये अनसेलेक्ट ऑल कर दिया। इधर हमने मॉडेम को तलाश करना है। मॉडेम 1 और 2 को हमने कुछ नहीं कहना, इसको और इसको कुछ नहीं कहना, हमने सिर्फ मॉडेम को तलाश करना है। ये जो सिर्फ मॉडेम है ना, इसको हमने टिक कर देना है इधर से। ये हमने टिक कर दिया। इसके बाद हमने राइट सिलेक्टेड पे क्लिक करके तो स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है। ये स्टार्ट बटन पे क्लिक कर दिया, ठीक है। पाँच से 7 मिनट का काम है, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत इजी है। इसके बाद हमने आ जाना है जी फ्लैशिंग की टैब में। ये फ्लैशिंग की टैब में हम आ गए, ठीक है। इसके बाद हमने आ जाना है जी ये कस्टम लोडर, कस्टम फ्लैशर के। कस्टम फ्लैशर के बाद हमने आ जाना है जी ऑटो प्रोग्रामर को अनटिक कर देना है। और इधर से फिर हमने वही फाइल प्रोग EMC फायरहाउस को हमने सेलेक्ट कर लेना है उसी फोल्डर में। उसके बाद मैंने ये जो मॉडेम की फ़ाइल दी हुई है जो इसी फोल्डर में मौजूद है, ये मॉडेम, इसको आपने सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपने राइट पार्टीशन पे क्लिक कर देना है। इधर राइट पार्टीशन पे क्लिक करके आपने स्टार्ट बटन को ओके कर देना है। ये मॉडेम राइट होना स्टार्ट हो चुका है, ये देखें, बगैर UMT, बगैर किसी पेड टूल के। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ में घंटे के बटन को भी दबा लें। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही था। मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में। दोस्तों, दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।